हेलो एवरीवन। सो इन द प्रीवियस क्लास वी हैव डिस्कस्ड समथिंग अबाउट द एरेज एंड वी हैव सीन व्हाट इज़ द रिलेशन बिटवीन द वन डायमेंशनल एरे एंड द पॉइंटर्स एंड व्हाट इज़ द रिलेशन बिटवीन टू डायमेंशनल एरे एंड द डबल पॉइंटर एंड व्हाट इज़ द रिलेशन बिटवीन थ्री डायमेंशनल एरे एंड द पॉइंटर्स, राइट? सो वी कैन एक्सेस द एरेज इन द पॉइंटर्स ऑल्सो एंड आई शो यू हाउ वी कैन एक्सेस द एरेज of like how we can access the arrays with the pointers also, right? So that is what we have discussed in the previous classes. So Pratibha, it is really important, if you want to understand this class, then it is really important to you should watch previous two classes of C programming, right? If this is your first class, then it is possible that you will understand the 60% content and 40% content you will not understand today, right? Because we are discussing some advanced concept of C programming, that is arrays and pointers. And this is the most important topic of the programming, right? So most of the questions in gate and anti-net are being asked from the arrays, pointers and string only, okay? So am I audible and visible? So just tell me quickly. So let's start with a practice. Let's start with a simple practice question. So it will give you a head start of your mind. So this question is from GATE Computer Science. So why I'm taking most of the question from GATE in C programming? Because I want you to solve the complex question in C programming. Okay, if you will train your mind to solve the complex question, then your mind will automatically be trained to solve the simple questions and the medium questions. That means, actually, as I told you earlier also, if you practice the complex question, then easy questions will be like you will be solving the question with a very good speed. आपकी speed बढ़ जाएगी अगर आप complex questions को ज़्यादा ध्यान दोगे. Okay, इसीलिए मैं आपको most of the questions जो है वो gate के कराऊँगा. और नेट के सारे सब्जेक्ट क्वेश्चन हम करेंगे. अगर किसी गेट के क्वेश्चन को आप लेट से 3 मिनट्स में कर रहे हो, तो एंटी नेट के क्वेश्चन को आप 1 मिनट में कर दोगे, राइट? और इस बात का ध्यान रखना, एक्चुअल एग्जामिनेशन में जो सी प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन होंगे वो ज़्यादा टाइम लेंगे, काफ़ी टाइम लेंगे. तो आपको बीच में एकदम से हाइपर नहीं होना है. ऐसा पॉसिबल है कि सी प्रोग्रामिंग का एक क्वेश्चन जो है वो 5 मिनट्स भी ले लें. ओके, ऐसा पॉसिबल है कि एक क्वेश्चन जो है वो 5 मिनट्स भी ले सकता है. तो आपको बिल्कुल भी ये नहीं होना है कि ये क्वेश्चन तो 5 मिनट ले रहा है, मैं इसको छोड़ दूंगी. ओके, आपको क्वेश्चन छोड़ना नहीं, क्योंकि आपके अलावा दूसरे स्टूडेंट्स भी उसी क्वेश्चन को कर रहे हैं और वो 5 मिनट में कर रहे हैं. कोई दिक्कत नहीं है, तो आप पीछे हो जाओगे वहीं पे. तो सी प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन थोड़ा टाइम ले सकते हैं, हो सकता है 5 मिनट ले लें, 6 मिनट ले लें, लेकिन क्वेश्चन छोड़ना नहीं है सी प्रोग्रामिंग का, क्योंकि बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन आएंगे सी प्रोग्रामिंग के, राइट? सो वी हैव दिस प्रोग्राम एंड वी हैव टू फाइंड आउट द आउटपुट ऑफ दिस प्रोग्राम, राइट? वी हैव एन एरे विद द नेम ऑफ सी इन विच वी हैव 10 वेरिएबल्स, दैट इज 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. These are the 5 variables in this array. Then we have int m equals to 2. Okay, then we are calling a function. Let us say the name of the function is fun. And in this function, we are passing the value of m and we are passing a variable, that is cm. Okay, so what is the value of m? M is equals to 2. That means what we are passing here? We are passing 2 and we are passing C2, right? The value of m is 2. So what is the meaning of C2? So you have this array. In this array, you have 10 variables. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10, right? So this is your C0. This is C1. This is the array indexing. That's how you do the indexing. Indexing start from 0. So this is C3, C4, C5, like this. This is C10. Right. So what you are passing? You are passing m equals to 2 and you are passing C2. C2 is what? What is C2? C2 is 3. That means you are passing 2 and 3. Right. So this is, we have to solve this question using call by reference. Okay, we have to find out the output using call by reference. Right. So then I'm printing the value. Okay, printf %d %d m and cm.
okay, I am putting the value of these two variables. In the function fun, what we are doing is, in the function fun, because we are passing two variables, so we should have two formal parameters. So let us say we have formal parameter int k and int j, right? We have these two formal parameters, and in this we are modifying the value of k. K is equals to k plus 1, okay, and j equals to j plus 2. So you can see that k is pointing to m and j is pointing to cm, right? Because we are passing by reference. Passing by reference means that the address of m will be passed to pointer k and the address of cm will be passed to j. That means m, we have two variables, local variable in the we have a local variable in the main function, that is m, and that is 2. Okay, let us say it is having some address, and we have this c2. That is, C2 is this, let us say address of first variable is 1000, second variable is 1002, and the third variable is 1004. This means that in this we are passing the address of M, okay, that is, let us say 2000. So we are passing the address 2000 to K, okay, that means K is pointing to the address 2000, and then J is pointing to the address C2, okay, CM. That means CM is having the address C2, the address of C2 is 1004, that means in J we are passing the address 1004. So when you are making the changes in K, that means you are making the changes in M. जब आप K को change कर रहे हो तो आप M को change कर रहे हो directly, right? क्योंकि K जो है वो M को point कर रहा है. K is pointing to M. You can see here M is corresponding to K and CM is corresponding to J, right? So that means when you are making the modification in K, that means you are modifying the value of M. And we are modifying the value of J, that means you are modifying the value of C2. And C2 will become 5. Okay, that is 3 equals to J equals to 3 plus 2, that is 5. So this means this will become 5. So when you print the value of M, you will get 3, and when you print the value of CM, you will get 5. So according to call by reference, the output will be 3 and 5, right? And using call by value, the output will be same, that is M equals to 2 and CM equals to 3. So using call by value, the output will be 3 and 2. Okay, so let's see a very complex question of pointers, and this question is also from GATE, and the question is something like this. So we have a main function. In the main function we have a variable, that is int m equals to 44. Okay, then we have a pointer variable int star p, and this pointer variable I am passing the address of m. Okay, then we have a pointer variable int address of r equals to m. Okay, so we have a variable r, and we are saying that at the address of r we are saving the value of m. Okay, then we have int n equals to star p plus plus. Okay, then we have int star q equals to p minus 1, and then we have r equals to minus minus star p plus 1, right? And we have plus plus star q, and then printf send d. I am printing the value of m, n and r. Okay, let's see how many students can understand this correctly and how many can answer this. Okay, agar koi log isme confused iska matlab ye ke r ka jo address hai wo same as m address hai, jo r ka address hai wahi m ka address hai. Okay, so address of r is equals to m. This means that whatever is address of m, that is also the address of r. That means r and m are having the same address. Okay, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि फॉर एग्जाम्पल वी हैव दिस वेरिएबल m. सो लेट स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनिंग. मैं आपको थोड़ी सी हिंट दे रहा हूँ, बाकी आपको देखना है. सो वी हैव वेरिएबल m विच इज डिक्लेयर्ड. m इज हैविंग द एड्रेस 1000 एंड वैल्यू 44. ओके, सो एंड int star p, दैट मीन्स p इज ए पॉइंटर. ओके, p इज ए पॉइंटर विच इज पॉइंटिंग टू द एड्रेस ऑफ m. एड्रेस ऑफ m इज 1000. सो p इज हैविंग द एड्रेस ऑफ m, दैट इज 1000, एंड इट इज हैविंग इट्स ओन एड्रेस ऑल्सो. This means that P is pointing to M. When we are saying address of R equals to M, that means that
R is also having the address as same. That means P and R and M are the name of the same location. ओके okay. इसका मतलब ये कि R और M जो है वो सेम लोकेशन का नाम है. इसको हम बोलते हैं एलाइजिंग. ओके okay, इसको बोलते हैं एलाइजिंग. मतलब आपने ऐसा मान लो कि निक नेम दे दिया इसी लोकेशन को, आपने एक और निक नेम दे दिया, दैट इज़ R. एलाइजिंग इज नथिंग बट निक नेम. ओके फॉर एग्जांपल कुछ बच्चों का नाम होता है ट्रैक्टर, कुछ बच्चों का नाम होता है ठंडा, कुछ का नाम होता है छोटा हाथी, है ना. ऐसे बच्चों को बचपन में नाम रखते हैं. तो इसका मतलब ये कि आपने बस एक निक नेम दे दिया उसको. एम उसका रियल नाम था और उसी का आपने कहा कि एड्रेस ऑफ आर इज सेम एज एड्रेस ऑफ एम. इसका मतलब है कि एड्रेस ऑफ आर इज सेम एज एम. ओके जो एम का एड्रेस है दैट इज 1000, वही आर का एड्रेस है. सर पी इक्वल्स टू एम एंड पी इक्वल्स टू स्टार एम, हियर वैल्यू ऑफ पी इज सेम इन बोथ कंडीशन. नो वैन डिपेंड्स ऑन वट काइंड ऑफ वेरिएबल दे आर. अगर पी एंड एम बोथ आर पॉइंटर्स दैट मीन्स द पी एंड एम विल पॉइंट टू द सेम वेरिएबल. अगर आपने कहा पी इक्वल्स टू एम दैट मीन्स इफ लेट्स से एम इज ए पॉइंटर दैन पी एंड एम विल पॉइंट टू द सेम लोकेशन. ओके वैन वी आर सेइंग स्टार पी इक्वल्स टू एड्रेस ऑफ एम दैट मीन्स पी इज ए पॉइंटर. ओके पी इज ए पॉइंटर विच इज पॉइंटिंग टू द एड्रेस ऑफ एम बिकॉज इट इज ए पॉइंटर वेरिएबल एंड द पॉइंटर वेरिएबल कैन कीप ओनली द एड्रेस ऑफ अनदर वेरिएबल. सो पी इज कीपिंग द एड्रेस ऑफ एम. ओके दिस इज एड्रेस ऑफ एम. Right, this is address of n. So when we are saying n equals to star p plus plus, that means first go inside the p. Okay, what is inside the p? Inside p we have 44. Okay, p is pointing to 1000 location, and when you will go inside this location you have 44. So this will become, we have a new variable n. Okay, n equals to star p plus plus, that means go inside the value of p, whatever p is pointing to, go inside that address and then increment it. So what will happen, this is post increment. Okay, post increment means that first you will assign the value of p into n, that means 44 will be assigned to n, and then this pointer will be incremented. That means the value of the pointer, whatever p is pointing to, for example p is pointing to m, that means this value will become 44 plus 1, that is 45. Right, so this is post increment. That means first you will assign the value of star p into n, then you will increment it. Then star q equals to p minus 1. What is p? P is a pointer, right? P is a pointer. That means what will become P minus 1? What will become P minus 1? So P minus 1 will become, you will decrement it by 1. Okay, decrementing it by 1, this means that this will become address, you can say. So I think this will be star P minus 1. Okay, this will be star P minus 1. So star Q equals to star P minus 1. This means that we have a new variable, that is Q. Okay, but this is a pointer variable. Okay, so this is actually p minus 1 only. Okay, this is p minus 1. So this means that p is a pointer that is having the address 1000. What is the value of p? P is equals to 1000. And what will be p minus 1? P minus 1 means, so you will go backwards, right? Kyunki p jo hai wo integer pointer hai. तो इंटीजर अगर आप बात करते हो p प्लस 1 की, तो p प्लस 1 का मतलब क्या है कि यू विल इंक्रीमेंट बाय 2, दैट इज 1002. व्हेन यू आर सेइंग p माइनस 1 दैट मींस यू आर टॉकिंग अबाउट 998. दैट मींस इनसाइड द क्यू वी हैव एड्रेस 998, दैट इज p माइनस 1, राइट. सो देन वी आर सेइंग r इक्वल्स टू माइनस माइनस स्टार p प्लस 1. नाउ वी हैव टू यूनरी ऑपरेटर्स इन दिस, दैट इज यूनरी इंक्रीमेंट, प्री डिक्रीमेंट एंड द पॉइंटर वेरिएबल. So remember, this pointer variable is having the highest priority. Okay, so highest priority means that, so first we will calculate this, that is star p. What is star p? Star p is 45. Okay, p is pointing to 1000, and what is the value inside this location? P 45. For 45, then unary operator, that is minus minus. So 45 minus minus, that is 44. 44 plus 1 is 45, right? That means again the value of r will become 45. Okay, remember star and minus minus both are unary operators and the associative will be right to left. Okay, so because they are having the same priority, okay, they are having the same precedence, that's why we have to use the associativity. And associativity right to left, that means first you will calculate this star, then you will evaluate minus minus, then you will do plus 1. So this will become 45. Okay, r will become 45 and this value will become 44. Okay, this value will become 44 because you are doing the pre decrement.
right? Then we are seeing plus plus star q. So go inside the value of q. Okay, what is q? So q is having the value. So inside q we have the, that is pointer 998, in which we will be having some garbage value. Okay, in this we will be having some garbage value at this address at 998. We have some garbage value, right? And that garbage value will be incremented. Okay, so this is not making any sense. So we are printing the value of m, n and r. What is the value of m? The value of m is 44, right? And the value of n is also 44. And the value of r, the value of r is 45. So the answer will be 44, 44 and 45. Okay. So in this gate question there were four options. Okay, char option this question ke liye. That is 44, 46, 45 and the option B is 44, 44, 45. Okay, option C is 46, 44, 46. Okay, option D is 46, 43, 46. Okay, so the correct answer will be option B. Right. So second Naresh, second one will also be 44. Second one will be, n will also be 44. Why n will be 44? We have seen this. Okay, n is equals to star p plus plus. So this is post increment, that's why first star p will be assigned into n. So p is pointing to m and n is, m is having the value 44, right? So that means this value will become, okay, this value will become 44. Okay. तो आप बताओ मुझे इस तरह का क्वेश्चन आप क्लास में कितनी, अगर आप एग्जाम एक्चुअल एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आ जाए तो आप कितनी देर में सॉल्व कर सकते हो इस तरह के क्वेश्चन को? हाउ मच टाइम यू विल टेक टू सॉल्व दिस क्वेश्चन इन एक्चुअल एग्जामिनेशन? ओके, जो भी क्वेश्चन मैं क्लास में कराता हूँ ट्राई के इन क्वेश्चन को आप फिर से सॉल्व करो. सो परसेंट यू इज अ फॉर्मेट स्पेसिफायर एंड इट इज यूज टू प्रिंट द वैल्यू, प्रिंट द एड्रेस. इफ यू वॉन्ट टू प्रिंट द एड्रेस then you will use the percent u. Okay, so this is also a question from Gate Computer Science and the question is, in this we have two dimensional array A52. So A52 means that we have 5 rows and 2 columns. Okay, so the array will be like this. Okay, we have 5 rows and 2 columns. I'm sorry. Okay, so you have 2 columns and you have 5 rows. 1, 2, 3. 4 and 5. Okay, the array is like this. So we have A52. Then we are, what we are saying is, let's assign the addresses. Let's say name of the array is A. Okay, and this array is starting in the memory from the location 1000. So the address of this location is 1000, 1002. This is having the address 1004, 1006,
1008, 1010, okay, 1012, 1014, 1016 and 1018. Why I am incrementing by 2? Because it is an integer array. क्योंकि integer array तो हर एक element 2 byte लेगा. Okay, so every element will use 2 bytes. That means it will be having 2 addresses. So 1000 and 1002. Then we are saying star p equals to a. So we know that मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि p क्या है, a क्या है आपका. a एक pointer है, right? a is a pointer which is keeping the base address of the array. array का base address क्या है? 1000. Okay, the address of the base address of the array is 1000. So when we are saying star p equals to a, that means whatever a is pointing to, p is also pointing to same location. Okay, so star p is also a pointer, and p is equals to a means that star p equals to a means that p is a pointer, okay, which is keeping the address 1000. Okay, that means whatever a is pointing to, then p is also pointing to same location. And I told you that a is pointing to these two elements. Right, a plus 1 is pointing to these two elements, a plus 2 is pointing to these two elements. In two dimensional arrays, when you skip one, when you say a plus 1, that means you are skipping one row. A plus 2 means you are skipping two rows. A plus 3 means you are skipping three rows. A plus 4 means you are skipping four rows. Right, I told you this in the previous class, in the morning class. This is a two dimensional array. Agar ye one dimensional array hota, तो वन ए का मतलब क्या है? ए प्लस वन मीन्स दैट स्किपिंग वन एलिमेंट. ओके, स्किपिंग वन एलिमेंट, और यू कैन से वन कॉलम. सो वन ए प्लस टू मीन्स यू आर स्किपिंग टू कॉलम्स और टू वैल्यूज, राइट, लाइक दिस. बट इन केस ऑफ टू डायमेंशनल एरे, यू आर स्किपिंग वन कंप्लीट रो. दिस मीन्स ए प्लस वन मीन्स दिस इज पॉइंटिंग टू दिस टू एलिमेंट्स, राइट. ए प्लस वन इज पॉइंटिंग टू दिस टू एलिमेंट्स. मतलब क्या है कि अगर आप पी प्लस वन करते हो, अगर आप p प्लस प्लस करते हो, तो इसका मतलब 1002 नहीं होगा. ये बात समझना, इसका मतलब 1002 नहीं होगा. इसका मतलब क्या होगा? p प्लस प्लस मीन्स दैट यू आर स्किपिंग वन कंप्लीट रो. ओके, यू आर स्किपिंग वन कंप्लीट रो बिकॉज a इज स्किपिंग वन रो, बिकॉज p इज ऑल्सो हैविंग द सेम एड्रेस एज a. सो दैट मीन्स p विल ऑल्सो स्किप वन रो. सो p प्लस प्लस विल बी 1004. ओके, p प्लस प्लस विल बी 1004. दैट मीन्स यू विल रीच टू दिस एड्रेस. p प्लस प्लस यू विल रीच टू दिस एड्रेस, राइट. So then we are saying that star q4 equals to a. Okay, so what is q? Q is a pointer of four variables. Okay, so q is an array. What is q? Oh shit. I deleted everything. Wow. So we have this array a52. Int star p equals to a, int star q4 equals to a. Okay, for I equals to 0, I less than 3, I plus plus. In this loop we are printing the addresses. Printf percent d percent d. Okay, percent u, percent u, percent u, a plus I, p, q. Okay, so p plus plus, q plus plus. अब बस देखना है कि आप कितने लोग समझ पाते हो कि p plus plus का मतलब क्या है और q plus plus का मतलब क्या है. How many of you can understand clearly what is the meaning of p plus plus and q plus plus? If you can understand what is the meaning of p plus plus and q plus plus, then you have understood the question. So Padam Kumar, star p means value at p. Yes, very good. Star p means value at p. So but when we are saying that int star p, this means that p is a pointer. Okay, so what we are doing is in the single line, in one line, we are initializing the pointer and also we are declaring the pointer. Okay, Pooja, that is wrong. Int star p equals to a does not mean that p is having the value of a. Okay, this means that a is also a pointer, p is also a pointer. Okay, so whatever address we have inside A, that address we are passing to P. Okay, so this means, okay, यहाँ पर different चीज़ है. आप I think इस चीज़ में confused हो रहे हो. Int star P equals to, जब आप A लिखते हो, ये different चीज़ है. जब आप star P equals to A लिखते हो, ये different चीज़ है. यहाँ पर आप star P equals to A नहीं लिख सकते हो आप,
राइट, स्टार पी इक्वल्स टू एंड इंट स्टार पी इक्वल्स टू में डिफरेंट, ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर आप डिक्लेयर भी कर रहे हो और इसको इनिशलाइज भी कर रहे हो। इन द सेम लाइन यू आर डिक्लेयरिंग एंड इनिशलाइजिंग, ओके। दैट मीन्स पी इज़ ए पॉइंटर विच इज़ हैविंग द सेम एड्रेस एज ए, ओके। जो भी ए के अंदर एड्रेस है वही पी के अंदर एड्रेस है, मतलब ऐसा मान लो कि बस पी जो है वो ए की कॉपी है, ओके। सो वी हैव दिस एरे इन विच वी हैव फाइव रोज, ओके। इन दिस वी हैव फाइव रोज एंड टू कॉलम्स, ओके। सो दिस इज द एरे ए, ओके। सो दिस इज लेट अस से हैविंग द एड्रेस 1000, दिस इज हैविंग 1002, 1004, 1006, 1008। पूजा इसका मतलब क्या होगा फिर, अगर आप बोलते हो तो स्टार पी इक्वल्स टू स्टार ए का मतलब क्या होगा? इसका मतलब है कि आप ए के अंदर जो वैल्यू है वो पी के अंदर डाल रहे हो, राइट। तब उसका मतलब होगा जो आप चीज़ बोल रहे हो ना पूजा, वो इस केस में होगा, ओके। स्टार पी इक्वल्स टू ए डिफरेंट चीज़ें हैं, ओके। इसका मतलब क्या है, मैंने आपको बताया कि एक पॉइंटर है, ए क्या है, एक पॉइंटर है विच इज़ कीपिंग द बेस एड्रेस ऑफ द एरे। सो 1010, 1012, 1014, 1016, 1018, राइट। सो व्हेन यू से इंट स्टार पी इक्वल्स टू ए, सो व्हाट यू आर सेइंग इज पी इज ए पॉइंटर विच इज पॉइंटिंग टू द सेम एड्रेस एज इज पॉइंटिंग, राइट। इज ऑल्सो ए पॉइंटर, आई टोल्ड यू दैट इन द प्रीवियस क्लास दैट एरे नेम इज ए पॉइंटर, एरे नेम इज ए पॉइंटर विच इज पॉइंटिंग टू द फर्स्ट लोकेशन ऑफ द एरे, एंड द फर्स्ट लोकेशन ऑफ द एरे इज 1000, दैट मीन्स ए इज हैविंग द एड्रेस 1000, ओके। बिकॉज इट इज टू डायमेंशनल एरे, इफ यू इंक्रीमेंट ए बाय वन, दिस मीन्स दैट इट विल बी पॉइंटिंग टू, नाउ ए प्लस वन विल बी पॉइंटिंग टू द फर्स्ट रो ऑफ द एरे, देन सेकेंड रो ऑफ द एरे, ओके। दिस इज जीरोथ रो, दिस इज वंथ रो, दिस इज सेकेंड रो, दिस इज थर्ड रो एंड दिस इज फर्स्ट रो, ओके। दिस इज द मीनिंग ऑफ ए प्लस फोर। सो दैट मीन्स इफ वी आर इंक्रीमेंटिंग ए बाय वन, दैट मीन्स वी आर रीचिंग द नेक्स्ट रो। इसका मतलब क्या कि वैन यू आर सेइंग स्टार पी इक्वल्स टू ए, दैट मीन्स पी इज ऑल्सो ए पॉइंटर विच इज ऑल्सो वर्किंग सम जस्ट लाइक ए, ओके। वो भी बिल्कुल ए की तरह ही काम कर रहा है। पी इज ऑल्सो ए पॉइंटर विच इज कीपिंग द एड्रेस 1000, बिकॉज ए इज ऑल्सो हैविंग द एड्रेस 1000, दैट्स वाई पी इज ऑल्सो हैविंग द एड्रेस 1000, बिकॉज वी हैव असाइंड ए इन टू द पी। सो वैन यू विल से पी प्लस प्लस, दैट मीन्स यू आर एक्चुअली स्कीपिंग वन कंप्लीट रो, ओके। यू विल रीच दिस रो, सो दिस मीन्स पी, दिस मीन्स पी प्लस वन, दिस मीन्स पी प्लस टू एंड दिस मीन्स पी प्लस थ्री एंड दिस मीन्स पी प्लस फोर, दैट मीन्स पी इज ऑल्सो वर्किंग जस्ट लाइक द ए, ओके। पी भी बिल्कुल ए की तरह ही काम कर रहा है। Now what is the meaning of this line? This line is saying that we have a queue and queue is an array, okay. Queue is an array and it is an array of pointers, okay. Queue is an array of pointers. So this is an array in which we have four positions like this, okay. In this we have four positions and this array is pointing to A, okay. That means Q4 equals to A means that Q4 is having the address A, okay. So address of A is 1000. That means in this we have location 1000. So that means Q is also pointing to the same array. Okay, Q भी इसी array को point कर रहा है, but difference इतना है, अगर आप Q plus 1 करते हो तो now you will be reaching to the next memory location, that is 1002. Okay, you will be reaching to 1002, not 1004. In this you will skip one element like this, 1004 and 1006. Okay, we are having the four locations in this array. राइट, आई होप आप समझ गए होंगे। क्यू क्या है, क्यू एक एरे है पॉइंटर्स का विच इज पॉइंटिंग टू ए। यस यस पायल, राइट। क्यू प्लस प्लस विल स्किप वन कॉलम, दैट इज राइट। ओके, नाउ कम टू द लूप। वी आर सेइंग आई इक्वल टू जीरो, आई लेस देन इक्वल टू थ्री, आई प्लस प्लस। सो ए प्लस आई मीन्स वॉट इज द एड्रेस ऑफ ए, एड्रेस ऑफ ए इज 1000, ओके। प्लस वॉट इज द एड्रेस, वॉट इज आई, आई इज जीरो, सो वॉट इज द एड्रेस 1000, जीरो। दिस विल प्रिंट 1000, ओके। 1000 प्लस जीरो इज 1000। वॉट पी विल प्रिंट, पी विल प्रिंट, पी इज ऑल्सो हैविंग द सेम वैल्यू, दैट इज 1000, ओके। एंड क्यू इज ऑल्सो हैविंग द वैल्यू 1000, दैट मीन्स इन द फर्स्ट आइट्रेशन, इन द फर्स्ट आइट्रेशन दिस विल प्रिंट 1000 1000 1000, ओके। देन यू आर सेइंग पी प्लस प्लस, क्यू प्लस प्लस, दैट मीन्स वैन यू सेइंग पी प्लस प्लस, तो दैट मीन्स पी प्लस वन, नाउ द एड्रेस पी विल बी हैविंग 1004, ओके। पी विल बी हैविंग द एड्रेस ऑफ सेकेंड रो, ओके। दिस रो P will be having the address of the second row. When you are saying Q plus plus, that means now Q plus, because this is Q plus 1, okay, this is Q plus 2 and this is Q plus 3, right. So Q plus plus means 1002, that means now Q will become
okay, cube will become 1002, right? Now we will enter into the next loop. Now the value of I is equals to 1, so this will become 1000 plus 1. What is the 1000? What is a plus 1? A plus 1 means this location, that is 1004. Okay, a plus 1 means 1004. That means in the second iteration it will print 1004, right? Then what is the value of p? Inside p we have the address 1004. Then again it will print 1004. Then it will print in the queue, okay, that is 1002. So it will print 1004 1004 1002. Okay, ab yahi galti aap kar rahe ho. When you are saying 1004, एक्चुअली आप बोल रहे हो 1002. मैंने आपको बताया जो आप बोलते हो a प्लस 1, क्योंकि i की वैल्यू क्या है, द वैल्यू ऑफ i इज 1. ओके, सो a प्लस 1 मीन्स दैट यू आर गोइंग टू द नेक्स्ट रो. ओके, यू आर स्किपिंग वन कंप्लीट रो. इन केस ऑफ टू डायमेंशनल एरे यू आर स्किपिंग वन कंप्लीट रो. सो इट विल बी 1004 1004 एंड 1002. नाउ इन द थर्ड आइटरेशन वॉट विल हैपन, नाउ दिस विल बिकम p प्लस प्लस. p प्लस प्लस मीन्स दैट नाउ यू विल रीच दिस रो. ओके, p प्लस प्लस मीन्स नाउ अब इस रो पर पहुंच जाओगे आप. दैट मीन्स now it is having the address 1008, right? When we are saying q plus plus, that means you are reaching this value. Now you will reach here, that is 1004. So q plus plus means 1004. Okay, so next time in the third iteration what they will print is a plus 2. What is the meaning of a plus 2? That is this. Okay, because the value of I in the third iteration will be 2, so a plus 2 will be this, that is 1008. So it will print 1008, and the value of p is also 1008, and the value of q is 1004, right? Then the next iteration, that is I equals to 3. Now p plus plus means you will reach this row, and the address of this row is 1012. Okay, so 1012, and then you are saying q plus plus. Q plus plus means, that means you are talking about this address now, so it will become 1006, right? So a plus 3 means this row. Okay, a plus 3 means this row. That means in the last time it will print 1012. A plus 3 means this row. Address of this row is 1012. Then p is also having 1012, and q is having 1006. Okay, so the output will be this. I think आपको समझ में आया होगा. थोड़ा सा tricky question है, but it is pretty simple. I think everyone understood how pointers are working, right? So in previous class I told you one thing, that how you can relate the pointers and arrays. When we say A00, the meaning of A00 simply is nothing but, so aapne addressing modes padhe the. Okay, you must have studied about the addressing mode. Okay, so addressing mode mein aapne ek addressing mode padha tha. That was base index addressing mode. Okay, base index addressing mode. So for example, if you want to access the element, that is A00, what you can do is, in A00 you have a base register, that is BX. In the base register you can keep the base address of this array. Let us say we have an array A22. Okay, so array A22 will be like this, in which we have two rows, two columns. So the values are like this, 0, 1, 2, 3. Let us say addresses are 1000, 1002, 1004, and 1006. Okay, so the base address of this array is 1000. Okay, and the index is 0. So index register will be having initially only 0. Right. So if you want to access this variable is nothing but, okay, this variable, this the value of this variable, the effective address will be nothing but a plus 0,
okay, the value at a plus 0 and plus 0 value at this particular location. Okay, so address will be nothing but this. Okay, that means you will find the value at this particular location. Okay, or you can say you will have the value this. Okay, in general you can say, let us say agar aapke paas mein ek array hai is tarah se, a 2 3, okay, you have this array and the locations are 1000 1002 1004 1006 1008 and 1010, right? तो लेट अस आपको पता है कि इस एलिमेंट का मतलब क्या है, ए ज़ीरो ज़ीरो, राइट? इस एलिमेंट का मतलब क्या है, ए वन ज़ीरो वन, है ना? दिस एलिमेंट इज़ हैविंग द इंडेक्स ए ज़ीरो टू, दिस एलिमेंट इज़ हैविंग द इंडेक्स ए वन ज़ीरो, राइट? दिस एलिमेंट इज़ हैविंग द इंडेक्स ए वन वन एंड दिस एलिमेंट इज़ हैविंग द इंडेक्स ए वन टू, राइट? सो आप सबको पता है कि जो यू नो दैट द नेम ऑफ द एरे इज हैविंग द बेस एड्रेस ऑफ द एरे. सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ए, ए इज हैविंग 1000, राइट? ए इज हैविंग द एड्रेस 1000, दैट इज द बेस एड्रेस ऑफ द एरे, दैट इज द स्टार्टिंग एड्रेस ऑफ द एरे, बेस एड्रेस ऑफ एरे. सो अगर मैं आपसे पूछता हूँ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ए वन टू, ओके, सो ए वन टू आप बता दोगे एकदम से कि सर रो नंबर वन एंड कॉलम नंबर टू. सो दिस इज रो नंबर वन, दिस इज रो नंबर जीरो, ओके, दिस कॉलम नंबर जीरो, कॉलम नंबर वन, कॉलम नंबर टू. सो दिस इज कॉलम नंबर, रो नंबर वन एंड कॉलम नंबर टू. ओके, अगर मैं पूछूं आपसे डायरेक्टली आप एड्रेस के थ्रू कैसे पहुंच सकते हो, सो व्हेन यू से ए वन टू, ए वन टू इज नथिंग बट ए प्लस वन, ओके, वैल्यू एट द एड्रेस ऑफ ए प्लस वन प्लस टू, दैट इज द डिस्प्लेसमेंट वैल्यू. ओके, सो ए इज हैविंग द बेस एड्रेस दैट इज 1000, राइट? ए इज हैविंग द बेस एड्रेस दैट इज 1000, सो दिस विल बिकम 1000 प्लस 1, ओके, 1000 प्लस 1 एंड देन प्लस 2 एंड वैल्यू एट 1000 प्लस 1 एंड 1002. सो 1000 प्लस 1 मींस यू आर स्किपिंग वन रो, ओके, दिस इज द बेस एड्रेस. 1000 प्लस 1 मींस यू आर स्किपिंग वन रो, यू विल रीच हियर, दैट मींस 1006, राइट? सो 1006, सो वैल्यू एट द लोकेशन ऑफ 1006 प्लस 2, ओके, सो वैल्यू एट दिस लोकेशन विल बी द एड्रेस ऑफ द फर्स्ट कॉलम एंड द एड्रेस ऑफ द फर्स्ट कॉलम इज 1006, ओके, सो 1006 प्लस 2 एंड द वैल्यू एट दिस लोकेशन. सो 1006 प्लस 2 दिस मीन्स दैट नाउ यू आर स्किपिंग द कॉलम, स्किपिंग टू कॉलम्स. सो दिस इज स्किपिंग वन कॉलम, स्किपिंग टू कॉलम, सो यू विल रीच दिस एड्रेस, दैट मीन्स दिस विल बी 1006 प्लस 2 विल बी 1010, राइट? 1006 प्लस 1 विल बी 1008, 1000 प्लस 6 प्लस 2 विल बी 1010, दैट मीन्स वैल्यू एट द लोकेशन 1010. सो यू विल रीच द फाइनल दिस वैल्यू, ओके, यू विल रीच फाइनली दिस वैल्यू. सो इन जनरल यू कैन से दैट इफ यू हैव ए आई जे, ओके, सो ए आई जे मीन्स दैट वैल्यू एट ए प्लस आई, ओके, एंड प्लस जे, ओके, सो यहाँ पर आपका ए जो है वो बेस एड्रेस है और यू कैन से इंडेक्स. सो दिस बेस एड्रेस विल बी कॉपी टू बेस रजिस्टर एंड दिस इज योर इंडेक्स रजिस्टर, ओके, दिस इज द इंडेक्स वैल्यू एंड दिस विल बी कॉपी टू इंडेक्स रजिस्टर एंड दिस इज योर डिस्प्लेसमेंट. सो इन केस ऑफ मल्टी डायमेंशनल एरे, इन केस ऑफ मल्टी डायमेंशनल एरे वी विल यूज द बेस इंडेक्स डिस्प्लेसमेंट एड्रेसिंग मोड. इन केस ऑफ सिंगल वन डायमेंशनल एरे यू विल यूज ओनली इंडेक्स एड्रेसिंग मोड, ओके, यू विल यूज ओनली इंडेक्स एड्रेसिंग मोड इन केस ऑफ वन डायमेंशनल एरे. सो इफ यू हैव मल्टी डायमेंशनल एरे यू विल रिक्वायर बेस इंडेक्स प्लस डिस्प्लेसमेंट एड्रेस बिकॉज वी हैव टू यूज द पॉइंटर्स ऑल्सो, राइट? सो लेट सी वन मोर गेट क्वेश्चन ऑन पॉइंटर्स. सो लेट अस से वी हैव अ थ्री डायमेंशनल एरे इंट ए टू थ्री टू, ओके, एंड इट इज हैविंग द वैल्यूज टू फोर सेवन एट थ्री फोर टू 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 थ्री थ्री फोर, ओके, दिस इज द थ्री डायमेंशनल एरे. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ थ्री डायमेंशनल एरे आई विल टेल यू. देन लेट अस से आई एम प्रिंटिंग द एड्रेसेस
printf %u and %d. %d means I'm printing the value, %u means I'm printing the address. So what is a, what is star a, what is star a, and what is triple star a, right? Then I'm printing printf same thing %u %d, okay, and then a plus 1 star a plus 1 and star a plus 1 and star a plus 1. Okay, third printf statement, that is also having %u %d and then a2 plus 2 star a2 plus 2 and then star a2 plus 2. ओके, जिसके समझ में ये क्वेश्चन आ गया ना, इसका मतलब वो सारे एरेज और पॉइंटर्स को समझ चुका है. ओके, दैट मींस वो स्टूडेंट जो है वो सारे के सारे कॉन्सेप्ट पॉइंटर्स के और एरेज के समझ चुका है अगर आपने ये क्वेश्चन सॉल्व कर दिया. तो एक बार ट्राई करो ज़रा, आई एम गिविंग यू सम टाइम एंड देन आई विल सॉल्व दिस क्वेश्चन. ट्राई दिस योर सेल्फ. बाय. ओके, बेस एड्रेस आप अपनी मर्जी से कुछ भी ले सकते हो. यू कैन टेक द बेस एड्रेस 1000 2000 वॉट एवर यू वॉन्ट. उसके अकॉर्डिंगली आपको आउटपुट फाइंड आउट करना है. 1000 ले लो आप, 1000 से स्टार्ट कर दो. ये एरे डायग्रामेटिकली वे कैसे दिखेगा, हाउ दिस एरे विल लुक लाइक डायग्रामेटिकली. a232 इसका मतलब क्या है कि a232 का मतलब ये कि आपके पास में दो एरे हैं. ओके, इस तरह के दो एरेज हैं. a2 मीन्स यू हैव टू एरेज. ओके, दिस इज एरे a0 and this is array A1. Okay, in these arrays you have 3 rows and 2 columns. You have like this 3 rows and 2 columns. Okay, diagrammatically अगर आप array को बनाओगे ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए. Okay, it will be good for you if you will make the array in this form. So this is having the address. So the values inside these locations are 2 4 7 8 3 4 2 2 2 3 3 4. Okay, location of this element is 1000, the location of this element is 1002, the location of this element is 1004 and location of this element is 1006. तो वन डायमेंशनल एरे में तो बहुत सिंपल था. व्हेन यू से ए प्लस वन दैट मींस यू आर स्कीपिंग वन कॉलम. इन टू डायमेंशनल एरे व्हेन वी आर सेइंग ए प्लस वन दैट मींस वी आर स्कीपिंग वन रो. व्हेन वी हैव थ्री डायमेंशनल एरे व्हेन वी से ए प्लस वन दैट मींस यू आर स्कीपिंग वन कंप्लीट एरे. ओके, यू आर स्कीपिंग वन एरे. खुशबू मिश्रा, आप जल्दी आ गए हो कल की क्लास के लिए. मॉर्निंग वाली क्लास में तो टाइम है, अभी लेट नहीं हो आप.
चलो ये क्वेश्चन सॉल्व करो जरा, बताओ एड्रेस क्या, इसका क्या आंसर होगा। क्या आप मेरी इस बात से अग्री करते हो जो मैंने यहाँ पर लिखा है? डू यू अग्री विद दिस? अगर मैं ए बोलता हूँ, ए मतलब क्या है कि बेस एड्रेस ऑफ द कंप्लीट एरे, पूरे एरे का बेस एड्रेस। जब मैंने कहा ए ज़ीरो, तो मैंने एक एरे सेलेक्ट कर लिया, आई हैव सेलेक्टेड द एरे नंबर ज़ीरो। सो अगर आपने एक एरे सेलेक्ट कर लिया, तो अगर आप उसमें ए ज़ीरो प्लस वन करते हो, दैट मीन्स अगर आप स्टार ए प्लस वन करते हो, दैट मीन्स आप इस एरे के अंदर एक रो स्किप कर रहे हो। इन दिस एरे यू आर स्किपिंग वन रो, राइट? अगर आपने कहा लेट अस से ए ज़ीरो ज़ीरो, दैट मीन्स आई हैव सेलेक्टेड वन एरे, इन दिस एरे आई हैव सेलेक्टेड द रो नंबर ज़ीरो। ओके, आई हैव सेलेक्टेड द रो नंबर ज़ीरो,
and when I will increment it, when I will say a00 plus 1, that means I am incrementing one column only. Okay, I am skipping one column, right? So when I set a000, this is equivalent to triple star a, that means I am accessing the value. राइट अब इस कॉन्सेप्ट से आप बहुत ही आसानी से फाइंड आउट कर सकते हो. पहला आपका प्रिंट एफ स्टेटमेंट क्या है. द फर्स्ट प्रिंट एफ स्टेटमेंट इज सेइंग a स्टार स्टार a एंड आई थिंक ट्रिपल स्टार a, राइट. तो a का मतलब क्या है, बेस एड्रेस ऑफ द एरे, दैट इज 1000. एरे कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, पूरा का पूरा एरे 1000 से स्टार्ट हो रहा है. ओके, स्टार a का मतलब क्या है कि बेस एड्रेस ऑफ द फर्स्ट एरे. ओके, बेस एड्रेस ऑफ द फर्स्ट एरे दैट इज 1000. ओके, इसका मतलब क्या है, स्टार स्टार ए, दैट मीन्स बेस एड्रेस ऑफ फर्स्ट एरे फर्स्ट रो. ओके, बेस एड्रेस ऑफ द जीरोथ एरे एंड जीरोथ रो. जीरोथ एरे के अंदर जीरोथ रो का बेस एड्रेस, दैट इज ऑल्सो 1000. ओके, व्हेन आई एम सेइंग ट्रिपल स्टार ए, दैट मीन्स आई एम गोइंग इनसाइड द वैल्यू. जैसे कि आप वन डायमेंशनल एरे में वन स्टार लगा के वैल्यू एक्सेस कर सकते हो, टू डायमेंशनल एरे में दो स्टार लगा के वैल्यू एक्सेस कर सकते हो, इसी तरह से इन थ्री डायमेंशनल एरे यू कैन यूज थ्री स्टार्स टू एक्सेस द वैल्यू, दैट मीन्स द आउटपुट विल बी टू, राइट. 1000 1000 1000 2, दैट विल बी फर्स्ट प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट. सेकेंड प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट क्या है आपका, दैट इज ए प्लस वन स्टार ए प्लस वन स्टार स्टार ए प्लस वन. सो द सेकेंड प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट इज ए प्लस वन स्टार ए प्लस वन, फिर स्टार स्टार ए प्लस वन एंड देन ट्रिपल स्टार ए प्लस वन, ट्रिपल स्टार ए प्लस वन. सो ए प्लस वन मीन्स स्किपिंग वन रो, सॉरी स्किपिंग वन एरे, क्योंकि एक इसको पॉइंट कर रहा है, पूरे एरे को इसको पॉइंट कर रहा है. ए प्लस वन विल बी पॉइंटिंग टू द नेक्स्ट एरे. ओके, ए वन और यू कैन से ए प्लस वन. ए प्लस वन मीन्स नाउ यू आर टॉकिंग अबाउट दिस एरे. ओके, यू आर टॉकिंग अबाउट दिस एरे नाउ. ए जीरो मीन्स, सो ए प्लस जीरो मीन्स, ए प्लस जीरो मीन्स ए, राइट. ए प्लस जीरो मीन्स ए, राइट. ए प्लस वन मीन्स दिस एरे, क्योंकि थ्री डायमेंशनल एरे, टू डायमेंशनल एरे में ए प्लस वन का मतलब क्या है, स्कीपिंग वन रो. इन थ्री डायमेंशनल एरे स्कीपिंग वन कंप्लीट एरे, राइट. सो द एड्रेस ऑफ द नेक्स्ट एरे इज 1014. देन स्टार ए प्लस वन, स्टार ए प्लस वन मीन्स गो टू द फर्स्ट एरे. ओके, गो टू द एरे नंबर जीरो एंड स्किप वन रो. ओके, दिस मीन्स दैट स्किपिंग वन रो इन द फर्स्ट एरे. सो दिस विल बी 1004. ओके, स्टार स्टार ए प्लस वन, बिकॉज यूनरी ऑपरेटर इज हैविंग द हायर प्रेसिडेंस, सो फर्स्ट यू विल गेट स्टार स्टार ए. स्टार स्टार ए मीन्स यू आर स्किपिंग वन कॉलम. यू विल गो टू द कॉलम नंबर दिस एंड देन यू आर स्किपिंग वन कॉलम, दैट मीन्स दिस विल बी 1002. ट्रिपल स्टार ए प्लस वन मीन्स, ट्रिपल स्टार ए मीन्स यू आर गोइंग टू द वैल्यू टू, देन यू आर इंक्रीमेंटिंग द वैल्यू, दैट इज दिस विल बी थ्री. सो 1014 1004 1002 and 3, राइट. यू आर स्किपिंग दिस वैल्यू. नीलम 1012 16, बहुत ही गलत आंसर कर रहे हो. सरोजनी बहुत गलत आंसर कर रहे हो. आई डोंट नो आप कौन से वाले की प्रिंट की बात कर रहे हो. नरेश का आंसर सही है सेकंड प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट के लिए. नाउ लेट अस सी द थर्ड प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट. अब ये थर्ड प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, ए प्लस टू ए टू प्लस टू स्टार ए टू प्लस टू स्टार स्टार ए टू प्लस टू. ओके, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ए प्लस टू. ए प्लस टू मीन्स स्कीपिंग टू एरेज, यानी कि आप कहीं यहाँ पर थर्ड एरे पे पहुँच जाओगे. दिस मीन्स ए प्लस जीरो. ओके, ये एरे है आपका ए प्लस जीरो, ये एरे है आपका ए प्लस वन, राइट. एंड दिस इज द एरे ए प्लस टू कहीं बाहर. ओके, दैट इज गार्बेज वैल्यू. दिस विल गिव यू सम गार्बेज वैल्यू, राइट. दिस विल गिव यू सम गार्बेज वैल्यू. फर्स्ट ए प्लस टू विल गिव यू सम गार्बेज वैल्यू, क्योंकि आपके पास में दो ही एरे हैं, या तो ए प्लस जीरो होगा या ए प्लस वन होगा. यू हैव ओनली टू एरेज. ए टू प्लस टू का मतलब क्या है, वॉट इज द मीनिंग ऑफ ए टू प्लस टू. आई टोल्ड यू दैट ए टू कैन बी रिटन एज स्टार ए प्लस टू. ओके, प्लस टू, दैट मीन्स गो टू द एड्रेस ए देन स्किप टू एरेज. ओके, ए प्लस टू मीन्स स्किपिंग टू एरेज, दैट्स वाई दिस विल ऑल्सो गिव यू द गार्बेज वैल्यू. दिस सेकेंड प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट विल ऑल्सो गिव द गार्बेज वैल्यू, राइट. बिकॉज वी हैव ओनली एरे ए जीरो, आपके पास में ए जीरो एरे हैं, ए वन एरे हैं, ए टू एरे तो कोई नहीं है हमारे पास में, राइट. देन वी हैव स्टार ए टू. स्टार ए टू मीन्स दैट, सो बिकॉज फर्स्ट यू विल इवेल्युएट दिस, दिस मीन्स फर्स्ट यू विल इवेल्युएट दिस देन यू विल पुट द स्टार. सो स्टार ए टू प्लस टू, इसका मतलब क्या है कि स्टार स्टार ए टू का मतलब क्या है, ए टू मतलब ए प्लस टू, राइट. देन यू हैव प्लस टू.
सो ए प्लस टू तो कुछ भी नहीं है हमारे पास में, दैट मीन दिस इज ऑल्सो रॉन्ग. ओके, स्टार स्टार ए टू प्लस टू, अगेन द सेम थिंग, ऑल दीज फोर प्रिंट एफ स्टेटमेंट्स विल गिव यू द गार्बेज वैल्यू. ओके, दिस विल गिव यू ऑल द गार्बेज वैल्यूज. ओके, लेट अस टॉक अबाउट द सेकेंड प्रिंट एफ स्टेटमेंट्स. सो इन द सेकेंड प्रिंट एफ स्टेटमेंट आई टोल्ड यू दिस दैट यू हैव टू डायमेंशनल एरे लाइक दिस इन विच यू हैव थ्री रोज राइट एंड टू कॉलम्स. यू हैव दिस थ्री डायमेंशनल एरे इन विच यू हैव टू कॉलम्स एंड थ्री रोज राइट लाइक दिस. दिस इज ए टू थ्री टू, ए टू थ्री टू राइट, इस तरह से आपके पास में. तो ये एरे आपका ए ज़ीरो है और ये एरे ए वन है राइट. दिस इज एरे ए ज़ीरो एंड दिस इज एरे ए वन राइट. तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि ए का मतलब क्या है. ए मीन्स यू आर पॉइंट, यू आर एक्चुअली टॉकिंग अबाउट द कम्प्लीट एरे. ओके, दिस इज द, दिस इज हैविंग द बेस एड्रेस ऑफ एरे, बेस एड्रेस ऑफ कम्प्लीट एरे राइट. वैन यू से स्टार ए, ओके, या फिर आप बोल सकते हो ए ज़ीरो, ए ज़ीरो का मतलब भी तो स्टार ए ही है ना. ए ज़ीरो का मतलब क्या है एक्चुअली, स्टार ए ज़ीरो का मतलब क्या है, ए प्लस ज़ीरो स्टार, ए प्लस ज़ीरो क्या होता है ना, स्टार ए. तो स्टार ए का मतलब ए ज़ीरो भी तो है ना, मतलब आपने एरे नंबर वन सेलेक्ट कर लिया. यू हैव सेलेक्टेड द एरे नंबर वन, दैट मीन्स द बेस एड्रेस ऑफ द फर्स्ट एरे, बेस एड्रेस ऑफ जीरोथ एरे. स्टार ए विल बी कीपिंग द बेस एड्रेस ऑफ जीरोथ एरे. वैन यू से ए ज़ीरो ज़ीरो, या फिर मैं ए ज़ीरो ज़ीरो को बोल सकता हूँ स्टार स्टार ए, ये भी तो बोल सकता हूँ ना. ए ज़ीरो ज़ीरो मीन्स गो टू द एरे नंबर ज़ीरो एंड गो टू द रो नंबर ज़ीरो. ओके, सो दिस मीन्स दैट एरे नंबर ज़ीरो सेलेक्टेड, एरे ज़ीरोथ एंड ज़ीरोथ रो ऑफ दिस एरे. ओके, दैट मीन्स यू आर टॉकिंग अबाउट दिस रो. तो अगर आप यहाँ पर स्टार स्टार ए प्लस वन करते हो तो यहाँ पर आप क्या स्किप कर रहे हो, यहाँ पर आप स्किप कर रहे हो एक्चुअली वन कॉलम. ओके, यहाँ पर अगर आप करते हो लेट अस से, यहाँ पर आप करते हो ए प्लस वन, इसका मतलब आप स्किप कर रहे हो वन एरे, स्किपिंग वन कंप्लीट एरे है ना, ये तो बात कह रहे हो ना आप. ए प्लस वन मीन्स स्किपिंग वन एरे, दिस मीन्स दिस ए मीन्स कंप्लीट एरे राइट. स्किपिंग ए प्लस वन मीन्स स्किपिंग वन एरे. देन वॉट इज द मीनिंग ऑफ स्टार ए प्लस वन, स्टार ए प्लस वन मीन्स स्किपिंग वन रो. ओके, स्किप वन रो. ओके, अपने स्टार ए का मतलब क्या है कि स्टार ए मतलब जीरोथ एरे, जीरोथ एरे के अंदर आप गए, आपने प्लस वन किया, मतलब अब ये टू डी एरे की तरह मान लो. स्टार ए का मतलब क्या है कि टू डी एरे है, ए ज़ीरो इज ए टू डी एरे. इन दिस टू डी एरे यू आर डूइंग प्लस वन, इन टू डी एरे इफ यू डू प्लस वन दैट इज मीनिंग यू, वॉट यू आर डूइंग इज यू आर एक्चुअली स्कीपिंग वन रो राइट. वैन यू से स्टार स्टार ए प्लस वन दैट मीन्स वॉट यू आर डूइंग इज स्कीपिंग वन कॉलम. ओके, यू आर स्कीपिंग वन कॉलम राइट. सो दिस इज हैविंग द एड्रेस 1000, दिस इज हैविंग द एड्रेस 1002, दिस इज द हैविंग द एड्रेस 1004, 1006, 1008, 1010 राइट. दिस इज हैविंग द 1012, 1014, 1016. आई थिंक मैंने एड्रेस में कुछ गलती करी है, एड्रेस लिखने में शायद मैंने कुछ गलती करी है. 1020 एंड 1022, 1008 के बाद मैंने यहाँ पर 12 कर दिया, यहाँ पर 10 होना चाहिए था, ये भी मैंने गलती करी थोड़ी सी, इसीलिए तुम्हारा 1012 आ रहा है. 20 एंड 22 है ना, इस एरे के अंदर मैंने कुछ गलती करी है, तो इसीलिए आपका आंसर थोड़ा सा अलग आ रहा है. सेकंड प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, सेकंड प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट बोल रहा है कि यू हैव टू टेल मी ए प्लस वन है ना, एंड यू हैव टू टेल अबाउट स्टार ए प्लस वन, एंड यू हैव टू टेल अबाउट स्टार स्टार ए प्लस वन, एंड यू हैव टू टेल अबाउट ट्रिपल स्टार ए प्लस वन राइट. मैंने आपको बताया कि जब आप ए प्लस वन कर रहे हो उसका मतलब क्या कर रहे हो, आप एक वन कंप्लीट एरे स्किप कर रहे हो. वन कंप्लीट एरे स्किप करने का मतलब क्या है कि आप यहाँ पर पहुँच जाओगे, इस फर्स्ट एरे पर पहुँच जाओगे, आप ए वन पर पहुँच जाओगे है ना. सो द एड्रेस एट दिस एरे, दिस एलिमेंट इज द एड्रेस ऑफ दिस ए प्लस वन इज 1012. ओके, इस एरे का एड्रेस क्या है 1012. स्टार ए प्लस वन मीन्स अब आप कहाँ पर हो, स्टार ए प्लस वन मीन्स आप किसकी बात कर रहे हो, आप बात कर रहे हो जीरो थ्रो. स्टार ए का मतलब क्या है, स्टार ए मतलब ए ज़ीरो राइट, स्टार ए मतलब ए ज़ीरो, दैट मीन्स आप जीरोथ एरे के अंदर हो. इस एरे के अंदर आप एक रो स्किप कर रहे हो, यू आर स्किपिंग वन रो
okay, star a plus 1 means you are skipping one row in this array, that means 1004, right? Then you are saying star star a plus 1, that means you are going star star a ka matlab kya hai? Star star a, can I write it like this, a 0 0, right? I can write it a 0 0. So star a star star a means that 0th array, 0th row, okay? That means you are skipping one column. ओके यू आर स्किपिंग वन कॉलम, ए जीरो जीरो से आप रो पर पहुंच गए हो, सो यू आर रीचिंग 1000, देन 1000 प्लस टू, 1000 प्लस वन इज 1002, राइट? ट्रिपल स्टार ए मतलब यू आर गोइंग टू द वैल्यू, दैट इज ट्रिपल स्टार ए, ए इज हैविंग द एड्रेस, दैट इज द, सो स्टार ट्रिपल स्टार ए मीन्स यू आर टॉकिंग अबाउट दिस वैल्यू, एंड दिस वैल्यू इज आई थिंक, सो इनिशियल वैल्यू ऑफ द एरे इज टू, राइट? सो दिस इज टू, राइट? So this is 2, that means you are incrementing the value of 2, that is 2 plus 1, 3. You are printing the value 3. So the output of the second printf statement will be 1012, 1004, 1002 and answer 3. That will be the answer of the second printf statement. I think पहले मैंने कुछ और गलत बता दिया क्योंकि मैंने addressing गलत कर दी थी, तो शायद answer गलत आया होगा, है ना? इससे पहले जो मैंने explanation दिया है second printf statement का, तो सही आंसर आपका ये है 1012, 1004, 1002 एंड 3, जो कि नरेश ने दिया था आई थिंक, बस हमारा यहीं पर गलत है ना, यहाँ पर हमने बस 1014 दिया था, है ना? सो दिस विल बी योर आउटपुट. आई थिंक दिस विल समराइज ऑल एवरीथिंग अबाउट द एरेज एंड पॉइंटर्स. Is this clear now? So if this is clear to you, then you are ready to understand structures and unions. Okay, that is the last topic in C programming. Okay, so we have two options. Let me ask you. So we have the last topic remaining in C programming, that is structures and unions. You want to start structure and union, or you want to solve the previous question of get and net on C programming? Okay, tell me quickly. Okay, so you have one option, that is starting the new topic today, that is structures and unions, or you want me to solve the previous year questions, anti-net previous year questions on C programming. खुशबू लूप इनवेरियंट आई विल टेल इन द कंपाइलर टॉपिक. कंपाइलर टॉपिक में पढ़ेंगे लूप इनवेरियंट. साक्षी सिंह प्रीवियसर क्वेश्चंस. स्प्ले ट्री के बारे में मैंने पढ़ा नहीं है. आई डोंट नो वॉट इज स्प्ले ट्री खुशबू, बट आई रिमेंबर दैट यस, स्पेल्ड स्प्ले ट्री इज एक्चुअली बैलेंस बाइनरी सर्च ट्री, तो वर्किंग ए बी एल जैसी होगी, बट उसमें रोटेशंस नहीं होते हैं. ए बी एल ट्री में रोटेशंस होते हैं, बट इन स्प्ले ट्री डू नॉट हैव रोटेशंस.
I think we have very less time remaining, so I think we should start only solving the previous year questions. ओके, क्योंकि 15-20 मिनट में आप टॉपिक को समझ नहीं पाओगे. आई वॉन्ट कि आप कल ही हम इसको स्टार्ट करें और अभी हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लेते हैं. राइट. ओके, सो लेट मी ओपन द पीपीटी, जस्ट गिव मी 2 मिनट्स. खुशबू, अगर तुम्हें पढ़ना है स्प्लेटरी तो मैं आपसे डेट आई विल आस्क कपिल सर, ही कैन टीच यू स्प्लेटरी. ओके, आपको कुछ मटेरियल सेंड कर देंगे सर स्प्लेटरी के और ही विल टीच यू. यस, देर आर सम क्वेश्चंस ऑन एंट इन एंटी नाइट अबाउट द अबाउट लाइक देर आर एटलीस्ट 4-5 क्वेश्चंस ऑन लूप इनवेरियंट कंडीशन. वॉट इज लूप इनवेरियंट कंडीशन? राइट, देर आर 4-5 क्वेश्चंस. सॉरी गाइज, इट इज़ टेकिंग सम टाइम. एक्चुअली सिस्टम काफ़ी हैंग कर रहा है, कभी करता नहीं है नॉर्मली, बट आज कुछ ज़्यादा ही क्लासेस हो गई है सिस्टम पे, सो इट इज़ दैट्स वाई इट इज़ जस्ट टेकिंग सम टाइम. बस 1 मिनट दो मुझे, ऑलमोस्ट डन.
तुम्हारे कंप्यूटर को ना पता चल जाता है, कंप्यूटर के अंदर ना पता नहीं क्या एक ऐसी सेंसिबल चीज़ है, कंप्यूटर को चल जाता है पता कि तुम्हें कुछ कुछ बहुत ही अर्जेंट करना है काम। जब चलता है ना पता उसके कि तुम्हें कुछ अर्जेंट करना है, बहुत जल्दी में करना है, तो बिल्कुल उस टाइम पे ज़रूर हैंग होगा जानबूझ के। आपने हमेशा देखा होगा जब भी आप जल्दी में कुछ चीज़ करनी होगी आपको बहुत एक कंप्यूटर के अंदर, वो हमेशा हैंग होगा। सो द पीपीटी इज विजिबल टू यू राइट? इज दिस पीपीटी विजिबल? सो वी हैव दिस क्वेश्चन फ्रॉम गेट 2007 एंड इन द यूजीसी नेट ऑल्सो, यूजीसी नेट दिसंबर 2012 एंड गेट 2007। सो द क्वेश्चन इज वी हैव अ प्रोग्राम, इन दिस वी हैव अ ग्लोबल वेरिएबल एंड वी हैव सम लोकल वेरिएबल्स, वी हैव टू फंक्शन दैट इज फंक्शन एफ एंड फंक्शन जी। सो दिस प्रोग्राम इज आस्किंग यू वॉट विल बी द वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई प्रिंटेड अंडर स्टेटिक स्कोपिंग एंड डायनेमिक स्कोपिंग। ओके, एक्स विद द वैल्यू प्रिंटेड अंडर स्टेटिक स्कोपिंग एंड वाई विद द वैल्यू प्रिंटेड अंडर द डायनेमिक स्कोपिंग, देन वॉट इज द वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई। सो दिस क्वेश्चन इज कंबाइनिंग बोथ कॉन्सेप्ट दैट इज स्टेटिक स्कोपिंग एंड डायनेमिक स्कोपिंग। आपको ए का जो सो यू हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स यूजिंग द स्टेटिक स्कोपिंग एंड यू हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ वाई यूजिंग द डायनेमिक स्कोपिंग। ओके, सो दिस क्वेश्चन इज कंबाइंड अबाउट दीज टू कॉन्सेप्ट। सो वी हैव ऑलरेडी स्टडी अबाउट द स्कोपिंग इन द क्लास। सो वी हैव अ ग्लोबल वेरिएबल आई। ओके, सो इन दिस वी हैव अ ग्लोबल वेरिएबल आई विच इज इनिशलाइज टू जीरो बिकॉज दिस इज द ग्लोबल वेरिएबल एंड द ग्लोबल वेरिएबल इज हैविंग द इनिशियल वैल्यू आई, इनिशियल वैल्यू जीरो, राइट? सो देन वी हैव आई इक्वल्स टू 10 एंड वी नो दैट बिकॉज इफ यू यूज स्टेटिक स्कोपिंग और डायनेमिक स्कोपिंग डज नॉट मैटर बिकॉज दिस इज द मेन फंक्शन। इन द मेन फंक्शन वी हैव आई इक्वल्स टू 10 बट वी हैव नॉट डिक्लेयर्ड आई, राइट? सो दिस वैल्यू 10 विल बी असाइन टू द ग्लोबल आई। देन वी आर कॉलिंग द फंक्शन एफ, वी विल गो इनसाइड द फंक्शन एफ, इन दिस वी हैव अ वेरिएबल आई दैट इज आई इक्वल्स टू 20, राइट? आई इज इक्वल्स टू 20। देन वी आर कॉलिंग द फंक्शन जी, इन द फंक्शन जी वी आर प्रिंटिंग द वैल्यू ऑफ आई। So we are printing i but we do not have i in this function, right? G के अंदर i जो है वो declared नहीं है। तो अगर आप static scoping use करते हो तो static scoping मतलब क्या है, आप global variable access करोगे, that means you will access the value 20। So according to the static scoping the answer will be x equals to 20, x equals to 10, sorry, this is global i. So according to static scoping x equals to 10, according to dynamic scoping you will go to the upper block जहाँ से आप आए हो। आप कहाँ से आए हो? फंक्शन f के अंदर से आए हो। क्या f के अंदर फंक्शन i declared है? Yes, i declared है, that means y will be 20। So according to static scoping the printed value will be 10 and according to dynamic scoping the value printed will be 20, that is option is the right answer. Okay, so this is the gate one question। अभी पिछली क्लास में एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा था कि क्या फॉर्मल पैरामीटर और एक्चुअल पैरामीटर के नाम सेम हो सकते हैं, संदीप था आई थिंक। सो दिस इज सेइंग दैट एलाइजिंग इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज रेफर्स टू व्हाट। ओके, आई टोल्ड यू इन द प्रीवियस क्लास ऑल्सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एलाइजिंग। एलाइजिंग मीन्स दैट व्हेन यू हैव अ वेरिएबल ए, लेट अस से वी हैव सम वैल्यू, व्हेन लेट अस से वी हैव टू पॉइंटर्स विच आर पॉइंटिंग टू द सेम लोकेशन, इफ यू हैव लेट अस से पी एंड क्यू विच आर पॉइंटिंग टू द सेम लोकेशन, दैट वी कॉल दैट पी एंड क्यू आर द एलाइजिस ऑफ ए। ओके, एलाइजिंग मल्टीपल वेरिएबल्स हैविंग द सेम मेमोरी लोकेशन, मल्टीपल वेरिएबल्स हैविंग द सेम वैल्यू, मल्टीपल वेरिएबल्स हैविंग द सेम आइडेंटिफायर, मल्टीपल यूजेज ऑफ द सेम वेरिएबल। सो ऑप्शन इज द राइट आंसर, मल्टीपल वेरिएबल्स हैविंग द सेम मेमोरी लोकेशन। ओके, फॉर एग्जाम्पल पी इज ऑल्सो हैविंग द मेमोरी लोकेशन 1000, क्यू इज ऑल्सो हैविंग द मेमोरी लोकेशन 1000, दैट इज द मीनिंग ऑफ एलाइजिंग व्हेन मल्टीपल पॉइंटर्स आर पॉइंटिंग टू द सेम वैल्यू, राइट? सो ए इज द राइट आंसर। सो वी हैव अ प्रोग्राम साइड इफेक्ट, दिस इज द नेम ऑफ द फंक्शन। इन दिस वी आर टेकिंग टू आउटपुट, दैट वी आर टेकिंग टू वैल्यूज एज इनपुट, दैट इज इनपुट एंड आउटपुट। सो वी हैव दिस फंक्शन एफ। ओके, इन द फंक्शन एफ वॉट वी आर डूइंग इज, इन द फंक्शन एफ वी हैव डिक्लेयर्ड अ वेरिएबल इंटीजर। ओके, एक्स इज अ इंटीजर वेरिएबल एंड देन वी आर बिगिनिंग दिस, एक्स इज इक्वल्स टू एक्स प्लस वन एंड एफ इज इक्वल्स टू एक्स। ओके, दिस मीन्स दैट
दिस फंक्शन विल रिटर्न द वैल्यू एक्स. ओके, फंक्शन एफ विल रिटर्न द वैल्यू ऑफ एक्स. इसको मैं आपको सी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता हूँ आपके लिए. ओके, नहीं तो आप कन्फ्यूज जाओगे. यहाँ पर आपके पास में एक ये मेन प्रोग्राम है, दिस इज द मेन प्रोग्राम. ओके, सो दिस मेन प्रोग्राम इज हैविंग, ओके दिस इज द मेन प्रोग्राम. इन दिस मेन प्रोग्राम वी हैव आई वेरिएबल एक्स इक्वल्स टू फाइव. वी हैव नॉट इनिशलाइज इट, वी आर नॉट डिक्लेयरिंग दिस, वी आर ओनली इनिशलाइजिंग इट. ओके, देन वी हैव वेरिएबल रिजल्ट एंड रिजल्ट इक्वल्स टू एफ एक्स इंटू एफ एक्स. वी आर कॉलिंग द फंक्शन एफ विद द वैल्यू ऑफ एक्स टू टाइम्स एंड दे आर देन वी आर मल्टीप्लाइंग इट. राइट एल एन मीन्स प्रिंट एफ. ओके, राइट एल एन मीन्स प्रिंट एफ परसेंट डी रिजल्ट. आप रिजल्ट की वैल्यू को प्रिंट कर रहे हो, राइट. देन यू हैव द फंक्शन एफ. अब फंक्शन एफ क्या है आपका? फंक्शन एफ इज टेकिंग द इंटीजर वैल्यू एज ए इनपुट. ओके, इसका मतलब ये कि एक्स जो है वो इंटीजर है और ये फंक्शन भी इंटीजर ही रिटर्न कर रहा है. दिस फंक्शन विल रिटर्न द इंटीजर. इन दिस वी हैव डिक्लेयर्ड अ वेरिएबल इंट एक्स, राइट. एंड देन वी आर इंक्रीमेंटिंग द वैल्यू ऑफ एक्स, दैट इज एक्स इक्वल टू एक्स प्लस वन. एंड देन वी आर रिटर्निंग एफ. ओके, एफ इक्वल टू एक्स मीन्स दैट द वैल्यू ऑफ एफ विल बी एक्स, दैट इज वी आर रिटर्निंग द वैल्यू. द फंक्शन एफ इज रिटर्निंग द वैल्यू एक्स, राइट. एंड दिस मीन्स दैट वी हैव डिक्लेयर्ड अ ग्लोबल वेरिएबल एक्स, दैट इज रिजल्ट. ओके, वी हैव डिक्लेयर टू ग्लोबल वेरिएबल, दैट इज एक्स एंड रिजल्ट. ओके, बोथ ऑफ दीज आर इंटीजर टाइप. एक्स एंड रिजल्ट बोथ आर इंटीजर टाइप. ये आपको प्रोग्राम में, आप देखो आप आउटपुट क्या होगा, राइट. व्हाट विल बी द आउटपुट? सो यू विल गो इन टू द मेन फंक्शन. इन द मेन फंक्शन वी हैव इनिशलाइज एक्स इक्वल टू फाइव, बट दिस एक्स इज नॉट डिक्लेयर्ड. So we will go according to static scoping. According to static scoping, this x will be initialized to 5, the global x. Okay, global x will be initialized to 5. Then you will call the function f with the value of 5. You will go inside the function f. That means the value of x in this function is 5. Okay, the value of x will become 6. Okay, the value of local variable will become 6. Then you are returning 6. Okay, you are returning x. This means this function will return 6. Again, you will call the function f with the value of x. That is, now which value will be used to call the function? Again, if this same value will be used, right? That means again you will call the function f with the value 5, same value, because global variable is not modified. Then again you will have x equals to 6 and you will return 6. So this will also return 6. So 6 into 6 is 36. That means this value will be stored in the variable result 36. Okay, then you are printing the value of the result variable, that is 36. So answer will be option C. Right. then we have this program. This program is from Gate 2004. And this is saying that let x be an integer which can take a value either 0 or 1. Okay, x is an integer variable, can take a value of 0 or 1. Lekin x kya hai, wo integer variable hai. Okay, x agar integer variable hai, तो इंक्रीमेंट अगर आप करते हो या डिक्रीमेंट करते हो तो वो इंटीजर के अकॉर्डिंगली होगा. बट बस रेस्ट्रिक्शन ये कि ये 0, 1 और 1 ही दो वैल्यू आप इसमें इनिशलाइज कर सकते हो. जब आप इसको इनिशलाइज करोगे तो आप इसके अंदर 0 या 1 ही डाल सकते हो. द स्टेटमेंट इफ एक्स इक्वल्स टू 0 देन एक्स इक्वल्स टू 1 एल्स एक्स इक्वल्स टू 0. इस एक लाइन को आप इस तरह से लिख सकते हो, दिस इज इन लाइन एक्सप्रेशन. यू कैन राइट इट लाइक दिस, इफ एक्स इक्वल्स टू 0 देन एक्स इक्वल्स टू 1, ओके अदरवाइज एल्स x equals to 0. This is equivalent to which of the following options? अब आप बताओ किसके equivalent है. मुझे पता है कि अगर x की value 0 हुई, इसलिए ये कह रहा है कि अगर x की value 0 है तो x जो है वो 1 हो जाएगा, then x will become 1. और अगर x की value 1 है तो वो 0 हो जाएगा, x will become 0. Right. सो अगर मैं कहूँ लेट्स से दिस इज x इक्वल्स टू 1 प्लस एक्स, अगर ये x इक्वल्स टू 1 प्लस एक्स है तो क्या हो जाएगा? अगर x की वैल्यू 0 थी तो वो 0 1 प्लस 0 हो जाएगी, दैट इज़ 1, राइट. तो x इक्वल्स टू 1 हो जाएगा, राइट. और अगर x की वैल्यू 1 थी तो x इक्वल्स टू 1 प्लस एक्स, मतलब ये क्या हो जाएगा? ये 1 प्लस एक्स, 1 प्लस 1 विल बी 2. तो x जो है वो 2 हो जाएगा, लेकिन वो तो x तो 0 हो रहा है, दैट मीन्स ऑप्शन 1 इज़ रॉन्ग. अगर मैं कहूँ 1 माइनस एक्स है, तो अगर x इक्वल्स टू 0 है, राइट, अगर x इक्वल्स टू 0 है तो x माइनस 1 क्या होगा? 0 माइनस 1, दैट मीन्स नाउ x विल सेट टू माइनस 1, राइट. x विल सेट टू माइनस 1. अगर x इक्वल्स टू 1 है, सो 1 माइनस x मीन्स 1 माइनस 0, राइट. सो इट विल बिकम 1. यस, सो ऑप्शन बी विल बी द राइट आंसर. ओके, ऑप्शन बी विल द राइट आंसर.
Very clear. राइट, अगर x इक्वल्स टू जीरो रहा तो वन माइनस एक्स क्या होगा आपका, वन माइनस जीरो दैट इज़ वन, दैट इज़ राइट. और अगर x इक्वल्स टू वन रहा तो वन माइनस एक्स क्या होगा, वन माइनस वन दैट इज़ जीरो, दैट इज़ x इक्वल्स टू जीरो. सो ऑप्शन बी विल बी द राइट आंसर. ओके, ऑप्शन सी नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता, अगर x इक्वल्स टू जीरो है तो ये माइनस वन हो जाएगा, दैट इज़ रॉन्ग. ओके, सो नेक्स्ट नेक्स्ट इज अ फंक्शन वी आर गिविंग इन दिस प्रोग्राम, अ फंक्शन दैट इज व्हाट इज द रिटर्न वैल्यू ऑफ एफ पी पी इफ द वैल्यू ऑफ पी इज इनिशलाइज टू फाइव बिफोर द कॉल. नॉट दैट द फर्स्ट पैरामीटर इज पास्ड बाय रेफरेंस, वेयर इज द सेकंड पैरामीटर इज पास्ड बाय वैल्यू, दिस इज ऑन कॉल बाय वैल्यू एंड कॉल बाय रेफरेंस. सो सी दिस, इट इज सेइंग दैट द फर्स्ट पैरामीटर इज पास्ड बाय रेफरेंस एंड सेकंड पैरामीटर इज पास्ड बाय वैल्यू. आपके पास में इसको आप इस तरह से बोल सकते हो, आपके पास में मेन प्रोग्राम था उसके अंदर आपने इस फंक्शन को कॉल किया विद एड्रेस ऑफ पी एंड नॉर्मल पी. सो फर्स्ट पैरामीटर इज पास्ड बाय रेफरेंस एंड सेकंड पैरामीटर इज पास्ड बाय वैल्यू, राइट. सो वी हैव वेरिएबल पी विच इज इनिशियलाइज टू फाइव एंड वी आर हैविंग द एड्रेस 1000. सो इन दिस वी आर पासिंग द एड्रेस ऑफ 1000, दैट मीन्स एक्स इज हैविंग द एड्रेस 1000 एंड सी इज हैविंग द वैल्यू पी, राइट. सो अगर आप एक्स के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन करते हो तो दैट मीन्स आप डायरेक्टली इसके अंदर मॉडिफिकेशन कर रहे हो. अगर आप सी के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन करते हो तो आप बस लोकल वेरिएबल के अंदर मॉडिफिकेशन कर रहे हो, क्योंकि ये सेकंड पैरामीटर इज पास्ड बाय वैल्यू, राइट. सो इफ यू आर मेकिंग एनी मॉडिफिकेशन इन सी, सो इन सी व्हाट विल हैपन, दिस फाइव विल बी कॉपीड, देन सी दिस सी विल बिकम फोर, राइट. देन वी आर सेइंग इफ सी इक्वल्स टू जीरो देन रिटर्न वन, अदरवाइज एक्स इक्वल्स टू एक्स प्लस वन, ओके, अदरवाइज एक्स विल बिकम सिक्स. That means if we are making any change in x, that means we are making the change in p. This will become 6, right? Then again call the function f x c, right? So we have to draw a tree for this. This is not a simple program. I was taking this in lightly. है ना, simple program नहीं है actually ये. तो आपने एफ पी पी कॉल किया, ओके, यू आर कॉलिंग एफ पी पी. Then this function will simply call, so in this c will become 4. If c equals to 0, no, that means you will come to this particular part. Then p will become 6. Then you will call the function fxc. Fxc means that the value of, so x is pointing to p, so address of x and c. That is, you are passing the variable, you are passing the values x and c, that is 6 and c minus 1 is 4, that means you are passing 6 and 4 and there you are multiplying by x, okay. Then fxc will call, the value of x is 6 and the value of c is how much, 4, right. In the next iteration it will become 3, okay, c will become 3 in this function. C equals to 0, no, x equals to x plus 1, now x will become, in this function call x will become equals to, in this function call x will become 7 and in this function call x is 6, in this function call x is equals to 5, right. Then this function will call f 7 and the value of c is 3, right. So in the f 7 3 again c will be decremented, the value of c will become 2, okay, the value of c will become 2. Then this function will call f 8 2, right. Then this will call f 9 1, then this will call f 10 0, okay, this will call f 10 0. Now in f 10 0 the value of c is 0, so it will return 1, this function will return 1, right. So we have 1 into x, okay, so in this function we will be having, so this will, this function f 10 0 will return 1, okay, so we have f 10 0 here, this will return 1, so 1 into 8, sorry, 1 into 9, then this will perform 9 into 8, then this will perform 9 into 8 into 7, then this will perform 9 into 7 into 6, okay, and then this will perform 9 into 7 into 6 into 5, okay, that will be your output, 9 into 8 into 6 into 5. I think sab koi baat samajh mein aa gayi hogi, क्योंकि x क्या है, x का आपने कॉल बाय रेफरेंस किया तो x की वैल्यू हर बार चेंज होगी. इन एवरी फंक्शन कॉल द वैल्यू ऑफ x विल बी चेंज्ड एंड द वैल्यू ऑफ c विल ऑल्सो बी चेंज, राइट.
इज दिस ट्रू? कितने लोग इस आउटपुट से एग्री करते हैं? हाउ मेनी पीपल आर एग्रीइंग विद दिस आउटपुट? Before return, x is incremented. So x is pointing to which variable? X is pointing to p. और हर एक function के अंदर अगर आप x को modify कर रहे हो तो हर एक function के अंदर आप क्या कर रहे हो? Updated value use कर रहे हो, right? In every function you are using the updated value. So in every function the value of x will be different. That's why the answer is 10 भी आएगा. 10 क्यों आएगा? जब आपने कहा x is equals to 10 and c equals to 0. तो x equals to 10 है और c equals to 0 है, तो आपने कहा इफ सी इक्वल टू इक्वल जीरो देन रिटर्न वन. आप यहीं पर रिटर्न कर जाओगे. ओके, यू विल रिटर्न फ्रॉम दिस फंक्शन. आप यहीं पर रिटर्न कर जाओगे, आप आगे लाइन पर जाओगे ही नहीं. ओके, ये तो होगा ही नहीं. टेन कैसे होगा? लेट मी सी वंस मोर टाइम. सो इनिशियली यू हैव एफ 5 5, राइट? दिस फंक्शन इज कॉलिंग. So this function is saying that you have to first decrement c minus 1. Okay, let's see, let's solve this function from this different perspective. So we have initially f 5 5. In this function what we are doing is c will become equals to 4. Okay, then x will become equals to 6. Then we are calling the function f with the value of 6 and 4. Okay, then we have into the value of x is 6. Okay, what f64 will do is this will set the value of c equals to 3 and x equals to 7, and then we are calling f53, right? And then equals to, in this function we have the value, so the value of x is 7 in this function. So f73 will call c, this will become c equals to 2, then x equals to 8, and then f82, right, into 8. In this function the value of x is 8. Then x82 will call the function, it will set the value of c equals to 1, x equals to 9, and f91. You are calling the function f91, right, into 9, right? So what f91 will do is, so f91 will make the c equals to 0, right? C will become 0. Now you will check if c equals to equals to 0. Okay, second statement kya hai? This is the first line, this is the second line, this is third line, this is the fourth line. Bas last wale function ke andar second wali line jo hai wo true hogi. In the last function this line will be true if c equals to equals to 0. If c equals to equals to 0, then you will simply return from the function. This function will return and will give you the 1. That means this function f91 will call the function f10. Okay, this function f91 will be having c equals to 0 and return 1. Okay, so 1 into 9, the value of the function f91 will be what? 1, right? Aap function f10 tak to pahunchoge hi na, f10 function tak to aap pahunchoge hi nahi. Aap pahunchoge f10 function tak pahunchoge hi nahi aap, है ना? क्योंकि इसी f91 फंक्शन के अंदर ही c की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी. पहले आप वैल्यू को डिक्रीमेंट कर रहे हो, फिर आप चेक कर रहे हो. अगर ये स्टेटमेंट यहाँ पर होता और स्टेटमेंट यहाँ पर होता फिर कुछ चीज़ अलग होती, राइट? सो देन यू विल दिस फंक्शन विल रिटर्न 9 1 इंटू 9 हियर. सो दिस विल कैलकुलेट 1 इंटू 9 इंटू 8. देन दिस फंक्शन विल रिटर्न 72 दिस फंक्शन. दैट मीन्स इट विल बिकम 1 एंड 9 इंटू 8 इंटू 7. Now it will calculate 1 into 9 into 7 into 6, right? And this will return 1. So that's all, 9 into 8 into 7 into 6. 10 will not be there. Okay, so this is the last question for today. Then I will close the class and I will upload this PPT in the drive also. Aap drive ke andar se is PPT ko download kar sakte ho and you can start solving the question. Right, so solve this question. I'm giving this question for you. Tell me the answer quickly.
सी हियर इंट काउंट इज ए स्टेटिक वेरिएबल. बस एक चीज़ ध्यान रखना, काउंट जो है वो स्टेटिक वेरिएबल है और स्टेटिक वेरिएबल काफ़ी खतरनाक होते हैं. So the final value of j will be 10, right? Option A will be the right answer. I think आप सब programming में काफ़ी अच्छे हो गए हो. Naresh is good in programming, Sakshi is good in programming, and I can see Payal and Khushbu तो अच्छी है ही programming में. Neelam भी increment कर रही है. Okay, Neelam is also like improving in the programming. Sarojini is also in complete course and she is also answering most of the questions. Sarojini is on answering questions correctly. कुछ लोग स्टार्टिंग में थे, फिर पदम और सुप्रीत बाद में गायब हो गए. सो आई विल सेंड दिस पीपीटी टू यू गाइज एंड यू शुड ट्राई रिमेनिंग सॉल्व क्वेश्चन. बहुत ही क्वालिटी क्वेश्चन है इस पीपीटी के अंदर. बहुत सारे क्वेश्चन आपके लिए कलेक्ट करे हुए हैं. सो ट्राई टू सॉल्व ऑल दिस क्वेश्चन एंड यू विल सॉल्व ईच एंड एवरी क्वेश्चन करेक्टली इन द एग्जामिनेशन, राइट? So good night everyone, take care. So we will meet tomorrow morning. कल सुबह last class होगी crash course की, सॉरी C programming की last class होगी कल सुबह. उसमें हम last topic discuss करेंगे, that is structure and unions. Okay. कल फिर आपका नया topic start होगा. Tomorrow is 14. So tomorrow Deepak sir will start the remaining topics. Okay, from tomorrow onwards Deepak sir ke kuch class kuch topics rahe the discrete mathematics mein, like permutation, combination, probability. To Deepak sir wo topic jo remaining rahe gaye the unke, unko 3-4 din mein discuss karenge agle. Okay, so there is a little bit modification in the schedule of the core crash course. Thoda sa modification hai, wo main aapko send kar dunga kya modification hua hai. Bas 3-4 din ka modification hua hai. क्योंकि दीपक सर के कुछ टॉपिक्स रह गए थे डिस्क्रिप्टिव मैथमेटिक्स में. सो ही विल सॉल्व, ही विल कंप्लीट दोज टॉपिक्स फर्स्ट. सो गुड नाइट एवरीवन, टेक केयर. सो कीप अटेंडिंग द क्लासेस, कीप एंजॉयिंग द क्लासेस.